यूके में बिना डिग्री के भी लोग 40 से 60 लाख रुपए कमा रहे हैं और डिग्री वाले स्ट्रगल कर रहे हैं और ये बात बिल्कुल सही है। आइए बताता हूँ कैसे। अगर आप यहाँ पे प्लम्बर हैं, इलेक्ट्रिशियन हैं, तो आप आसानी से 40 से 60 लाख रुपए कमा सकते हैं। अगर हेयर स्टाइलिस्ट हैं तो आप 35 से 40 लाख रुपए कमा सकते हैं। टैक्सी ड्राइवर हैं तो 40 से 45 लाख रुपए कमा सकते हैं। अगर आप कंस्ट्रक्शन मैनेजर हैं तो 40 से 60 लाख रुपए कमा सकते हैं। यहाँ डिग्री नहीं, स्किल मैटर करता है। इसलिए अगर आपके पास स्किल है तो डेफिनेटली यूके आपके लिए है।